हेलो दोस्तों, तो देखिए मैं आज बना रही हूँ चिकन के पकोड़े। तो मेरा तेल गरम हो चुका है और एक बार मैं फ्राई कर चुकी हूँ और मैं दूसरी बार में फ्राई कर रही हूँ। तो मैं पहले शूट नहीं कर पाई, तो इसलिए मैं अभी दिखा रही हूँ। तो देखिए मैं इसको डालती हूँ तेल में। तेल अच्छे से गर्म है। और किस किस को चिकन पकोड़े खाना पसंद है बारिश के मौसम में, वो कमेंट में बताइए। आज हमारे तरफ बारिश का मौसम हो रहा है, मैं आप सबको दिखाती हूँ। ये देखिए, आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। तो देखिए मैं डाल रही हूँ अच्छे से, एक एक करके डालेंगे, नहीं तो फिर चिपक जाएगा एक दूसरे से।